दोस्तों, हवा में उड़ते हुए विमान की ऊंचाई मापने के लिए अल्टीमीटर का उपयोग किया जाता है। हवा की गति को मापने के लिए एनीमोमीटर का उपयोग किया जाता है और एक उपकरण होता है ओडोमीटर या ओडोग्राफ। इस उपकरण का उपयोग कार, बाइक, साइकिल, ट्रक, बस में किया जाता है। यह इनके द्वारा चली गई दूरी को मापता है। स्पीडोमीटर यह उपकरण कार, ट्रक, बस, बाइक में लगा होता है जो उनकी स्पीड को मापता है और इनकी स्पीड को यह किलोमीटर प्रति घंटा में बताता है।